हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल जिसका नाम है टेक विद गीत। तो गाइस आज हम देखेंगे कि कैसे आप अपनी ऑडियो में इफ़ेक्ट्स डाल सकते हैं। ऑडियो की साउंड को आप स्टूडियो क्वालिटी साउंड में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देखेंगे उसे हम कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चलेंगे हमारे प्ले स्टोर पे और हम सर्च बार में लिखेंगे ऑडियो लैब। आप देख सकते हैं ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ ऑलरेडी मैं इंस्टॉल कर चुकी हूँ, तो आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे एंड देन ओपन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ओपन पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ एक इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हो वी हैव सो मेनी ऑप्शंस है, हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। हम ऑडियो ट्रिम कर सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं, ऑडियो को मर्ज कर सकते हैं, टैग एडिटर, कन्वर्ट, कंप्रेस ऑडियो, रिकॉर्ड कर सकते हैं, ऑडियो को स्प्लिट कर सकते हैं, ऑडियो रिवर्स ऑडियो भी कर सकते हैं, इसे उल्टा चला सकते हैं। वॉइस चेंजर बहुत ही बेस्ट फंक्शन है इसका, आप देख सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे आपके लिए एक एग्जांपल के लिए कोई भी एक ऑडियो ले लेती हूँ अपनी। आप ब्रेक्स को, एड्स को इग्नोर करेंगे, जस्ट अ सेकेंड। उसके बाद आप देख सकते हो नीचे आपके पास कितने सारे ऑप्शंस गिवन हैं। यहाँ से आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। इको का ऑप्शन आपको गिवन है यहाँ पर, सराउंड का ऑप्शन आपको यहाँ पर गिवन है, मेल ऑप्शन आपको गिवन है। अगर फीमेल और अपनी वॉइस को मेल में चेंज करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। ऑन दी अदर हैंड अगर आप मेल हो तो आप फीमेल में भी कन्वर्ट कर सकते हो। बहुत सारे ऑप्शंस आपके यहाँ पर गिवन है। कैथेड्रल बहुत ही बेहतरीन फंक्शन है इसका, जिसमें आप देख सकते हो यहाँ पे इको साउंड होगी एंड बिल्कुल स्टूडियो साउंड में ये वाला फंक्शन, ये वाला इफेक्ट आपका आ जाता है। और भी बहुत सारे बैटरी लो, श्रिंकिंग, बहुत सारे यहाँ पर आपको फंक्शंस मिल जाते हैं। आप कस्टम में भी जाएंगे कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इको प्लस का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। कस्टम के ऑप्शन पे आप जाएंगे तो आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं अपनी वॉइस क्वालिटी को अपने अकॉर्डिंग। तो देयर आर सो मेनी ऑप्शंस। बैक चले जाते हैं हम यहाँ पे, और भी आप देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट टू स्पीच यहाँ पे अवेलेबल है। वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट भी कर सकते हैं आपके पास। यहाँ पे कुछ आपके पास प्रो ऑप्शंस भी आ जाते हैं। फ़न रिकॉर्डिंग भी आप कर सकते हैं, साइलेंस रिमूवर है, नॉइस रिमूवर है, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। इक्वलाइज़र यहाँ पे प्रो ऑप्शन है, अगर आप प्रो इसका लेते हैं वर्जन तो आप ये वाला इफेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपके पास बहुत सारे वैसे ही यहाँ पर ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आपको नीड ही नहीं है कि आप प्रो में जाएं। बहुत सारे ऑप्शंस वैसे ही आपको फ्री में मिल जाते हैं, तो इन्हें आप यूज़ कीजिए। अपनी ऑडियो क्वालिटी को बेस्ट कर सकते हैं आप इस ऐप के थ्रू। आई होप गाइज़ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और भी ऐसे बेहतरीन वीडियोज़ मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, थैंक्स फॉर वॉचिंग।